रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब्दुर्रज़ाक मोटर वर्कशॉप कसवाल जी। सुबह सुबह का टाइम गड्डी आई अपने को सुजुकी बालान। सब तो पहला भाई दी गल अस्सलाम वालेकुम जी। जी दसो भाई जी भाई मैं ना गड्डी जो चलाना वा ते पिछों आवाज़ आती है। अच्छा जी। ते आवाज़ को समझ नहीं आ रही हैगी। अच्छा ते दो तीन मकैनिक में दिखाया भी आ ते फिर मुड़ के किसी दोस्त ने कहा भी अब्दुर्रज़ाक मोटर वर्कशॉप से लैके गए। मुड़ के फिर मैं अज इत्थे आ गया वा। देखो अल्लाह खैर करे हुण भाई हुणें दस्सिया वा भी फाल्ट लभणगे, जो लभ गया फिर उम्मीद है कि लभ जूगा। लो भाई जान इंशाल्लाह जी गड्डी दी लैके आए ट्राई लैके आए हैं जी असी ते तुहानूं दसदे हैं भी सूरत हाल सारे कुछ मुकम्मल चैक करन तो बाद ट्राई लैके आउण तो बाद असी देखिया सारा कुछ चैक किया। अस देखो जी भाई जान हलाइयो भाई आ देखो जी आ चीज़ की छनकन की आवाज़ आ रही सी ते भाई जान का कहना सी कि दो तीन मकैनिकों चैक भी कराया वा लेकिन ना जी फॉल्ट नहीं लभ्या। तो इंशाल्लाह इसी दी हुण शाफ्ट खोलते हैं, शाफ्ट खोल के कोली ठीक करते हैं तो इंशाल्लाह ओके दी रिपोर्ट हो जाएगी। भाई जान गड्डी की ट्राई लैके आउणगे फिर खुद दसणगे हाँ जी इंशाल्लाह माशाल्लाह ओके हो गई है जी। मुकम्मल वीडियो के नाल रहियो तुहानूं सारी इन्फॉर्मेशन दसदे हैं। लो प्यारे भाई तुसीं देख सकते हो अलहमदुलिल्लाह जी अपना काम शुरू किया होया वा कर रहे हैं, शाफ्ट खोल रहे हैं शज़ेब भाई जान। लो प्यारे भाई जान आ देखो तुसीं देख सकते हो जी शाफ्ट गुले की जी कोली आ खड़कन की बहुत ज़्यादा इनू कढ़ते हैं बाहर। शाफ्ट दोबारा फिट करांगे फिर ट्राई लैके आउणगे फिर तुहानूं दसांगे इंशाल्लाह गड्डी की सूरत हाल है जी। मुकम्मल वीडियो के नाल रहियो बस एक मालक का कमेंट इनकार करियो। नाले प्यारे भाई तुसीं देख सकते हो कि दुमची की सील भी लीक है जी, नाल दुमची की सील भी रिप्लेस करते हैं। प्यारे भाई तुसीं देख सकते हो अलहमदुलिल्लाह जी आप सील कड्डी बाहर ये सील की सूरत हाल दिखाओ भाई है ना बहुत हार्ड हुई देखो जी हार्ड हुई खड़ी है। तो नवी सील रिप्लेस कर रहे हैं तो सील करते हैं रिप्लेस ये भी तुहानूं तरीका कर दसदे हैं मुकम्मल वीडियो दे विच रिप्लेस करते पे हैं जी। चलो भाई जान सील रिप्लेस करने वास्ते जेनवन जी अपने कहते देखिए पूरा 1000 रखा है अब बिल्कुल पूरा नहीं फिट होंदा थोड़ी को सट दे नाल अलहमदुलिल्लाह सील रिप्लेस हो जाती। डुमची की अपनी कोली कड़ी खड़कन दी थी कोली भी बाहर कढ़ दी हुई है जी। तुम देख सकते हो हूँ आप देख सकते हो भाई शाफ्ट की जी अपनी कोली खड़कन दी थी बहुत ज़्यादा छनकन दी सी ते बहुत ही बरीकी वाला फाल्ट सी भाई जान ये तो इनू करते हैं आप हुण फिट तो फिर लैके आउणगे भाई जान ट्राई फिर दसणगे की सूरत हाल है गड्डी की खुद अपने मूँह दसणगे हाँ जी इंशाल्लाह जी माशाल्लाह ओके हो गई है जी। प्यारे भाई तुसीं देख सकते हो जी शाफ्ट की है फिट कांपले लगाते हैं पिछे। लो प्यारे भाईजान तुम देख सकते हो अलहमदुलिल्लाह शाफ्ट के काबले बिल्कुल एंड फुल टाइट कर देते हुए शज़ेब भाई ने। इधर भी अलहमदुलिल्लाह अपना तकरीबन डोमची नवी सील पा गए जी तो जी कोली खड़कन दी सी भी बाहर कर दी हुई है। अलहमदुलिल्लाह गड्डी का काम मुकम्मल होया वा तो हुण लैके आउणगे ट्राई जो गड्डी का मालक सी ट्राई लैके आउणगे तो फिर तुहानूं दसणगे कि गड्डी की सूरत हाल की कंडीशन है। मुकम्मल वीडियो के नाल रहियो जो गड्डी का मालक उन्होंने कमेंट का इंतजार करियो फिर तुहानूं दसणगे हाँ जी भी माशाल्लाह ओके हो गई है जी। अज जो गड्डी का मालक सी ट्राई लैन जा रहे हैं ट्राई लैके आउणगे दसणगे फिर सूरत हाल गड्डी की इंशाल्लाह। आ गड्डी की अलहमदुलिल्लाह आप ट्राई लैके आ गए हैं पुछते हैं भाई जान को जी
हाँ जी तो उस्ताद जी किवें दी बात है माशाल्लाह जी हाँ जी आवाज़ मैं कहना भी पूरे पाना हट गई है जी। हट गई मुकम्मल हाँ हट गई बहुत अच्छे कारीगर मुझे है। माशाल्लाह जी बाकी चैनल को लाइक कर दो कमेंट कर दो शेयर कर दो बहुत शुक्रिया अब्दुल रज़ाक मोटर वर्कशॉप कसवाल एंड ऑटो पार्ट्स।